चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद उसके बगल में जो बेल का आइकन है प्लीज़ आप इसे ज़रूर प्रेस करें। साथ ही साथ ऑल पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नम्रता भदौरिया, इंडियन यूट्यूबर, और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, क्या आप भी परेशान हैं सर्दी, जुखाम, खांसी और कफ से? यदि हाँ तो वीडियो पूरा देखिएगा। आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। दोस्तों, जिन लोगों को सर्दी जुखाम हो जाता है, जिन लोगों का इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है, वो जल्दी सर्दी, खांसी, जुखाम जैसी बीमारियों की चपेट में आ जाते हैं। सर्दी, खांसी, जुखाम के कारण ना तो आराम मिलता और ना ही नींद आती है। दोस्तों, सर्दी जुखाम की वजह से कफ जम जाता है सीने में, गले में, और इससे आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो आप इसके लिए कोई भी मार्केट की दवाई ना खाएं। आप क्या करें, आप घरेलू नुस्खा यूज करिएगा, जिससे कि आपको सर्दी जुखाम से छुटकारा मिल जाएगा, वो भी मात्र 1-2 बार के प्रयोग से। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो सबसे पहली सामग्री यहाँ पे मैंने दोस्तों लिया है सर्दी जुखाम के लिए, ये है सुहागा। दोस्तों, ये सुहागा आपको पंसारी की दुकान पर आराम से मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं सुहागा इस टाइप का होता है, बड़े पीस में भी मिल जाता है और इस टाइप का छोटे पीस में भी सुहागा मिल जाता है। तो ये मैंने सुहागा लिया है। अब इसको हमें करना क्या है, इस सुहागे को आप अच्छे से देख लें। ये आपको पंसारी दुकान में मिल जाएगा और ये जुखाम के लिए और कफ के लिए और खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। अब आप क्या करें, इस तरीके से आप सुहागा ले लें और इसके लिए हमें चाहिए क्या, एक तवा, जो रोटी सेकने वाला तवा होता है, आप वो ले लें इस टाइप का। आप इस टाइप का तवा ले लें, जो भी आपके पास में हो तवा वो ले लें आप, और इसमें आप इस तरीके से सुहागा की एक कंकड़ी इसमें डाल दें तवे पर। आप चाहें तो ज़्यादा डाल सकते हैं, क्योंकि इसका हमें बनाना है पाउडर। इसका पाउडर हमें कैसे बनाना है मैं आपको वीडियो में बताती हूँ। सबसे पहले हमें सुहागा को भूंजना है, अच्छे से इसका फूल बनाना है। आप चाहें तो फूल थोड़ा ज़्यादा ही बना सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसी टाइप में डेमो दे रही हूँ तो मैं इतना आपको बना के दिखा रही हूँ। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने गैस पर तवे को रख दिया है, गैस चूल्हे पर, और गैस का फ्लेम आप बिल्कुल स्लो कर लें। स्लो गैस पर आप इसको भूनने दीजिए। आप ये देख सकते हैं, ये पहले तो धीरे धीरे से पिघलेगा और उसके बाद में ये देखिए, क्योंकि ये कंकड़ी टाइप की थी, यानी कि डेला टाइप का था, तो इसलिए मैं इसको थोड़ा सा प्रेस कर दूंगी चम्मच से, ताकि ये अच्छे से फूल सके, अंदर तक भुन सके अच्छे से। आप दोस्तों देख सकते हैं ये कैसे फूलता जा रहा है और किस तरीके से ये भुनता जा रहा है। तो इसको आप थोड़ा सा बस बीच बीच में आप थोड़ा सा चला दें और गैस का फ्लेम आप स्लो ही रखें। आप ये देखिए, इस तरीके से ये सुहागा फूल जाएगा। आपने देखा कि मैंने बिल्कुल थोड़ा सा ही डाला है इसमें, थोड़ी छोटा सा ही डेला डाला था इसमें सुहागे का। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा फूल बना है। आप सेम आंच पर इसको भूनेंगे तो ये अच्छे से भुन जाएगा। अगर कोई बड़ा पीस है तो उसको आप इस तरीके से चम्मच से प्रेस कर दीजिए, ताकि वो भी अंदर तक अच्छे से भुन जाए, यानी कि सुहागा का फूल बन जाए। अब आप क्या करें, इस तरीके से इसको भूंज लें, इसका फूल बना लें सुहागे का। और इसके बाद में आप क्या करें, जब ये भुन जाए अच्छे से, तो इसको आप क्या करें, इसको ठंडा होने दें। ठंडा होने के बाद में आप ये देख सकते हैं अच्छे से भुन चुका है। ठंडा होने के बाद में आप इसको अच्छे से चम्मच से ही प्रेस कर दें, ताकि ये अच्छे से पाउडर फॉर्म में बन जाए। क्योंकि ये बहुत अच्छे से फूल जाता है ना, फूल बन जाता है, तो ये इसका पाउडर बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। आप चाहे तो स्पून की मदद से बना लें, या फिर आपके पास में जो अदरक कूटने वाला है उससे बना लें। दोस्तों, थोड़ा वीडियो लंबा हो रहा है क्योंकि ये सुहागा है, आपको कोई कन्फ्यूजन ना हो, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा अच्छे से आपको दिखा रही हूँ। तो आप ये देख सकते हैं, इस तरीके से मैंने इसका पाउडर बना लिया है, और इसका पाउडर आप ठंडा करके ही बनाएं तो ये अच्छे से बन जाएगा। दोस्तों, इसका यूज अगर आपने कर लिया तो आपकी जुखाम, खांसी, कफ, कोई भी प्रॉब्लम हो, ये आपकी जड़ से ख़त्म हो जाएगी इस सुहागे से। तो चलिए, मैं आपको एक बात बता दूं कि आप चाहें तो इस टाइप का पाउडर बना करके, थोड़ा ज़्यादा पाउडर बना करके आप किसी कांच के बर्तन में, किसी कांच के बोतल में आप रख लीजिए और इसको आप यूज करिए। जब कभी भी जुखाम, खांसी, बुखार और कफ जमा हो गया है गले में, सीने में, तो आप इस टाइप का पाउडर बना के रखिएगा।
जब कभी भी आपको सर्दी जुकाम महसूस हो, खांसी महसूस हो, आप उसको यूज कर लीजिए। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इसको एक बाउल में निकाल लिया है। अब मैं आपको बताती हूँ इसको कैसे आपको यूज करना है। तो आप दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, फिर आप कमेंट करते हैं तो मेरे पास इतना टाइम नहीं रहता है कि मैं आपको कमेंट का जवाब दे सकूँ। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको कैसे देना है। तो आप किसी 10-11 साल के या 12 साल के बच्चे को दे रहे हैं तो आप इतना सा दे दीजिए। और यदि आप किसी बिल्कुल छोटे बच्चे को दे रहे हैं, यानी कि 1 साल 2 साल के बच्चे को, तो आप मात्र इतना यानी कि एक चुटकी ही आप दीजिएगा। अब किसी बड़े को दे रहे हैं तो इसमें से ठीक आधा चम्मच पाउडर आप दे दें। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि इसको आपको लेना कैसे है। तो यहाँ पे मैं इस पाउडर को दूसरे बाउल में कर दूँगी। तो अब आप क्या करेंगे, इसको आप आधा चम्मच लीजिएगा, मैं बड़े के लिए बता रही हूँ। तो आप आधा चम्मच ले लीजिए और इसमें अब हम मिक्स करेंगे हनी यानी कि शहद। तो चलिए अब इसमें हम शहद को ऐड कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने शहद को ले लिया है। अब इसमें करीबन हम 2 चम्मच शहद ऐड कर देंगे। आपको 2 चम्मच शहद ही डालना है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने 1 चम्मच डाल दिया है। अभी मैं 1 चम्मच और लूँगी। तो इस तरीके से आप 1-2 चम्मच आप शहद इसमें मिक्स कर दें अच्छे से। ये देखिए अब इसको आप अच्छे से मिक्स कर लें ताकि ये शहद और ये पाउडर अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए दोस्तों, ये शहद और पाउडर अच्छे से मिक्स हो चुका है। ये देखिए अब आप क्या करेंगे, इसको आपको लेना कैसे है। जब आप रात को सोने जाएं, आप इसको सुबह शाम दोनों टाइम लेंगे। सुबह आप खाना खाने के बाद में इसको लेंगे और शाम को आप इसको सोने से पहले इसको आप ले लेंगे। तो आप दोनों टाइम इसको खाएंगे तो आप देखेंगे इसको आपको एक दिन में ही आपको पूरा फ़ायदा मिलेगा। आपके एक दिन में ही आपका खांसी में आराम मिलेगा, आपके गले में अगर दर्द होगा तो उसमें भी आराम मिलेगा। अगर आपके कफ जमा हुआ है सीने में और गले में तो आपका कफ भी पिघलने लगेगा। और दोस्तों जुखाम में तो आपको तुरंत आराम मिलेगा इससे। आप बस यूज करना, आपको पहली खुराक में ही आराम मिलेगा। तो इस तरीके से आप इसको यूज करिएगा, फिर आप देखिएगा आपकी खांसी जुखाम बुखार से आपको छुटकारा मिल जाएगा और कफ से भी छुटकारा मिल जाएगा। सारा जमा हुआ कफ आपका बाहर निकल जाएगा। और इस नुस्खे को जब आप यूज करेंगे तो इसके आधे घंटे तक कुछ नहीं खाना है, ना पानी पीना है। तो इस तरीके से आप इसको यूज करिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।